नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल ई कुंजी पर। जोड़ों के दर्द में दवा लेते रहते हैं पर जोड़ों का दर्द ठीक नहीं होता, तो ये प्रश्न उठता है कि क्या करें। मैं आपको बताता हूं एक ऐसा घरेलू नुस्खा जो पुराने से पुराने जोड़ों के दर्द को भी खत्म कर देगा। जोड़ों के दर्द के लिए नुस्खे को बनाने के लिए लेना होगा अदरक का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, सेंधा नमक और शहद। एक कटोरी में आपको 1 चम्मच शहद ले लेना है। इसमें आपको 1 चुटकी अदरक का पाउडर, 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर और 1 चुटकी सेंधा नमक डालकर अच्छी तरह मिला लेना है। इस नुस्खे में मौजूद सभी चीजें जोड़ों में जाकर नसों को खोलती हैं और खून के बहाव को ठीक करती हैं। इससे जॉइंट्स ठीक से काम करने लगते हैं और जोड़ों में बिल्कुल भी दर्द नहीं रहता। यह नुस्खा आपको दिन में 2 बार बनाकर खाली पेट ही खाना होगा। जिन लोगों को जोड़ों के दर्द के साथ बीपी हाई रहता है वो लोग इसमें सेंधा नमक नहीं डालें, उनको नमक के बिना ही इसे बनाकर लेना चाहिए। इस नुस्खे को यूज करते ही जोड़ों के दर्द में तुरंत आराम मिल जाता है। जिनको बहुत लंबे टाइम से जोड़ों का दर्द चला आ रहा है उनके लिए तो यह नुस्खा किसी संजीवनी बूटी से कम नहीं है, क्योंकि ये पुराने से पुराने जोड़ों के दर्द को भी ठीक कर देता है। पुराना जोड़ों का दर्द ठीक करने के लिए इसे लंबे टाइम तक यूज करेंगे तो पुराना जोड़ों का दर्द भी इससे ठीक हो जाएगा। जोड़ों का दर्द होने पर यह ध्यान रखना चाहिए कि खट्टी चीजें जैसे दही, छाछ, इमली, अचार, अमचूर, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह नहीं लेने चाहिए, क्योंकि जोड़ों के दर्द में बहुत नुकसान करते हैं। जो चीजें आपको गैस बनाती हों उनको भी यूज नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, इस खास नुस्खे को यूज कीजिए और अपने जोड़ों के दर्द से हमेशा के लिए छुटकारा पाइए। दोस्तों, ऐसे ही कारगर और 100% टेस्टेड नुस्खे देखते रहने के लिए यहाँ क्लिक करें।